देखो हजारों कंटेनर उठाने वाला कार्गो शिप आखिर चलता कैसे है। जिस इंजन से ये जहाज चलता है उसका वजन ही 1600 टन से ज्यादा होता है। इतना भारी इंजन उठाने के लिए एक साथ 4 से 5 विशाल क्रेनों की जरूरत पड़ती है। दोस्तों ये कोई छोटा मोटर नहीं बल्कि पूरा का पूरा इंस्टॉल किया हुआ मेन शिप इंजन है। इसमें कुल 8 बड़े सिलेंडर होते हैं और हर सिलेंडर के अंदर 2-2 पिस्टन लगे होते हैं, जिससे आप इसके साइज और ताकत का अंदाजा लगा सकते हैं। सिर्फ इसका बेस फ्रेम ही लगभग 400 टन का होता है, जिसे पहले अलग से तैयार करके साफ किया जाता है और फिर इंजन रूम में फिट किया जाता है। पूरा इंजन सेटअप मिलाकर करीब 1700 टन वजन का हो जाता है। ये विशाल इंजन करीब 60,000 हॉर्स पावर की पावर पैदा करता है, जो लगभग एक एयरक्राफ्ट कैरियर की कुल ताकत का 1/4 हिस्सा है। इतनी जबरदस्त ताकत पैदा करने के लिए इसे रोजाना लगभग 150 टन डीजल की